दोस्तों आज की इस खास वीडियो में पुरानी खांसी, सूखी खांसी, है ना, छाती में बलगम जम गया है, काफ़ी दिनों से आप खांसी और सर्दी से परेशान हैं, या फिर अस्थमा हो, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो, तो इसके लिए मैं बहुत ही इफ़ेक्टिव आयुर्वेदिक उपाय बताने वाला हूँ। जी हाँ, ये उपाय जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये नया उपाय नहीं है, ये काफ़ी पुराना होम रेमेडी है जो हमारी दादी नानी द्वारा प्रयोग किया जाता रहा है। तो दोस्तों समय न लेते हुए डायरेक्ट जानते हैं इस रेमेडी को तैयार कैसे करना है। आपको यहाँ पर दो औषधि का प्रयोग करना है, काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर और पिपली यानी कि लॉन्ग पेपर। और ये दोनों ही औषधि जो होती है ये कफनाशक होते हैं, बॉडी में एक्सेस कफ को बाहर करते हैं। लेकिन इन दोनों औषधि को कैसे प्रयोग में लाना है ये भी जानना आपको बहुत ही जरूरी है। आयुर्वेद में कहा गया है कि किसी भी चीज का, किसी भी औषधि का प्रयोग करने का तरीका होता है, यूज करने का तरीका होता है, एक समय होता है, लेने का सही समय और सही क्वांटिटी होती है। काली मिर्च और पिपली दोनों की ही तासीर काफ़ी गर्म है, तो इस गर्मी के मौसम में कैसे लेना है इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो वीडियो को ध्यान से और अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों एक बात समझिए, यहाँ पर आपको काली मिर्च का उपयोग घर पर कूट कर करना है। आपने इसे घर पर कूटा है तो आपको फायदा करेगा, क्योंकि इसमें काली मिर्च की ऑयल होगी। और अगर आप काली मिर्च पाउडर बाजार से खरीद कर लाते हैं या फिर मिक्सी में पीसकर डब्बे में भर कर रखते हैं इस्तेमाल करने के लिए, तो ये काली मिर्च कुछ फ़ायदा नहीं करेगा। जी हाँ, तो इसलिए मैं हमेशा वीडियो में कहता हूँ कि अगर आपको हल्दी लानी है, काली मिर्च लानी है, या फिर जो भी मसाले आप यूज़ करते हो तो आप साबुत लेके आइए बाज़ार से और घर पर ही इसे तैयार कीजिए। बाज़ार में मिलने वाला रेडीमेड मसाला जो होता है पिसा हुआ, ज़्यादातर इनमें से ऑयल निकाल लिया गया होता है। तो इसी तरह हम यहाँ पर काली मिर्च और पिपली को साबुत लेंगे और इसे कूट कर इसका चूरन तैयार कर लेंगे। ये जो आप पिपली देख रहे हैं ये अस्थमा में खाई जाती है, खांसी में भी खाई जाती है, छाती में ज़्यादा कफ फंस जाए तो भी खाई जाती है, या फिर शरीर में मोटापा काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो मोटापा को भी कम करने में पिपली काफ़ी हेल्प करती है। इसके अलावा काली मिर्च भी कफनाशक होती है। तो यहाँ पर आपको आधी आधी क्वांटिटी में काली मिर्च और पिपली लेने हैं। 30 ग्राम काली मिर्च लिया हो तो 30 ग्राम के आसपास आप पिपली ले लीजिए और इसे कूट कर इसका चूरन तैयार कर लीजिए। और दोनों का मिश्रण आपको आधा चम्मच लेना है 1 चम्मच शहद के साथ। यहाँ पर 1 चम्मच शहद लीजिए और आधा चम्मच इस मिक्सचर के पाउडर को लीजिए और इसे चाट लीजिए। इसे लेने के आधे घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। इस तरह 2 खुराक आप पूरे दिन में ले सकते हैं। 1 खुराक आप सुबह ले लीजिए और 1 खुराक शाम को ले लीजिए। या फिर बहुत ज़्यादा कफ आ रहा हो, खांसी आ रही हो, तो उस समय भी आप शहद के साथ इस चूरन को ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा कि पूरे दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 3 खुराक लिया जा सकता है, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि इसकी तासीर बहुत गर्म है तो आपको ज़्यादा क्वांटिटी आपको नहीं लेनी है। लेकिन इसके साथ साथ शरीर में पानी की कमी ना होने दें, इस बात का ध्यान रखिएगा। इस औषधि का प्रयोग आप तब तक कर सकते हैं जब तक आपकी खांसी जड़ से ठीक ना हो जाए। इस औषधि का लेने का एक फायदा और मिलेगा, इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, रोगों से लड़ने की ताकत आपके शरीर को मिलेगी। तो बेफिक्र होकर आप इसे इस्तेमाल में लाइए। तो अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो बच्चों को बहुत ही कम क्वांटिटी में दीजिएगा। इसके अलावा भी आपको डाइट में ध्यान रखना होगा, ठंडी चीज़ें नहीं खानी है। ठंडी चीज़ें सर्दी खांसी की समस्या को ट्रिगर कर सकती है, इसलिए आपको पानी भी ठंडा नहीं पीना है, पानी नॉर्मल पीजिए। ऑयली फूड ज़्यादा नहीं खाना है, आप थोड़ी बहुत मात्रा में खा सकते हो। ज़्यादा ऑयली चीज़ें आप खाएंगे तो इससे खांसी बढ़ जाएगी। डॉक्टर भी खांसी में ऑयली फूड से बचने की सलाह देते हैं। इसके अलावा कुछ चीज़ें बता रहा हूँ जिसे आपको डाइट में शामिल करना है। कच्चा प्याज खाइए, कच्चा प्याज बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है। पाइनएप्पल का जूस पीजिए या फिर पाइनएप्पल खा लीजिए, ये कफ को बाहर करता है। इसके अलावा कच्चा लहसुन खाइए, ये भी कफ में आपको फ़ायदा करेगी। आप अदरक और इलायची को डाइट में शामिल कीजिए, इसकी चाय बनाकर दिन में 1 से 2 बार लीजिए, इससे भी आपको कफ खांसी में बलगम में फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों बताए हुए रेमेडी को बेफिक्र होकर फॉलो कीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो ये जानकारी आपके काम आएगी। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट कर बताइएगा और जाते जाते जरूर वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।